हेलो गाइस इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि C++ या फिर C programming अपने Android मुबाल पर किस तरह से करते हैं तो आपने प्ले स्टोर से सबसे पहले CXXDroid इस एप को इंस्टॉल करना है तो मैं इसे ओपिन करता हूँ इसे ओपिन करने के पाद इंटरफेस कुछ इस तरह का आपको दिखेगा तो यहां पर आप अपने कोड को रन कर सकते हो यहां पर कुछ कोड अल्रेडी दिये गया है लेकिन मैं यह कोड नहीं चाहता हूँ इसलिए मैं शुरू से Hello World Programming मैं Create कर रहा हूँ Hello World Program मैं आपको C++ के जरीए बनाना सिखाता हूँ तो C++ के जरीए Hello World बनाने के लिए हमें पहले इसका एक इंटरफेस होता है C++ को लिखने का वो है शुरू में Hash Include इवन यह आपको याद रखना होगा I.O.Stream इसके बाद नेक्स्ट लाइन पर हमें लिखना होगा using name space std and then colon semicolon int man अब यहाँ से हमारी programming start होगी इन bracket के अंदर हमारी programming पूरी programming इस bracket के अंदर हम लोग लिखेंगे तो यह एक इंटरफेस है जिसे लिखना जरूरी होता है अगर आप C++ की programming कर रहे हो तो यह एक जिस तरह हम लोग एक letter लिखते हैं उसका कुछ interface हमें खुद से create करना होता है ठीक उसी तरह C++ लिखने के लिए यह पहले पहले से यह मवाद मुझूद होने चाहिए फिर आपका program run होगा तो मैं C out मतलब C out output में जो हमारा print होगा उसमें less than use होगा less than का sign use होगा और इसके बाद हम लोग code का use करेंगे double code का use करेंगे और जो हमारा information hello world मतलब यह program हमारा hello world का है इसलिए हम लोग यहां पर hello world लिखेंगे hello hello world इसके बाद semi colon लगाना ज़रूरी है क्योंके C++ में आप अगर कोई छोटी से भी गलती करते हैं तो वो C++ programming आपकी run नहीं होगी तो यहां पर semi colon फिर से लगाते हैं अब return में हम लोग देंगे zero के कुछ हमें return में नहीं चाहिए तो इसको हम लोग इस play button पर click करके run करते हैं hello world congratulations this is our first programming thanks for watching this video अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और 99 चैनल को subscribe करें और इसी तरह अगर आप programming की वीडियो मुबाइल पर देखना चाहते हैं तो मुझे कहें मैं इस पर tutorial लेकर आ जाओंगा प्रावण कि जोह होगगा टासर रचाओं पर दोगगा